तकनीकी प्रगति ने राष्ट्रों के डेवलपमेंट और ग्रोथ को प्रेरित किया है। आज हम अपने दैनिक जीवन में जो कुछ भी उपयोग करते हैं वह टेक्नोलॉजी की भूमिका और प्रभाव दोनों को बढ़ा लेते हैं। यह समझना कि लोग तकनीक को कैसे आकार देते हैं और कैसे तकनीक लोगों की परस्पर क्रियाओं को एक दूसरे और प्राकृतिक दुनिया के रूप में आकार देती है, न केवल उन लोगों के लिए महत्वपूर्ण है जो नई तकनीकों का अनुसंधान और विकास करते हैं, बल्कि उन लोगों और संगठनों के लिए भी जिन्हें अपने काम से उन तकनीकों के और उपयोग करना है। So, now the students will showcase whatever they have learned in their coding classes. Not taking you too much time, I would like to call the students of class. Good morning, my name is Shreya. I am in 6th class. Good morning, my name is Arpit. I live in 6th class. Good morning, myself Arna. I live in 6th class. As we all know, we are here to tell you about what we have learned in our coding classes. Our school gave us some platform where we learned coding is new. So firstly, I would like to tell you what coding is. Coding is a term for computer programming. It is how we give instruction to computer. So we have made a project in Python about counting vowels and consonants. We will enter some word and our Python program will return the output about how many vowels and consonants are there. Talking in tenses. In tandem platform, we learn how to variable.
write vowel count plus is equals to 1. Otherwise, we will check the character with is alpha method by using an if statement. Is alpha method returns true if the character in char is equal to the all alphabet that are A to Z. Now we will write consonant count plus is equals to 1. Our last step is to print how many vowels and consonants are there in our given word. Thank you.
Yeah. Thank you.
the world. Thank you.
celebrity. So now my friends are writing the HTML document by using different types of tags. This tag is known as open tag, this tag is known as closed tag. The full form of HTML is hypertext markup language, and HTML is used to make our web page colorful. Now head. Title tag contains about me. Style tag star. Style tag is used for CSS, and CSS stands for cascading style sheets. Now my friends are writing the body section. Now for family. Background color. Container. Width 800 pixels. PX stands for pixels. Now margin 80 pixels. Now padding 20 pixels. Background color. My friends are using yarn color, you can use any color. Border radius. Margin 20 pixels. Text align. Text align sets the position. Center. Font size defines the size of the font.
pixels. Bring it close. When I am not busy with my school, I enjoy spending time with my friends and family. HR tag start. VIP tag close. Body tag close. And STMI tag close. कैसे करता है
वही आज आपका प्रोजेक्ट है और आप उस प्रोजेक्ट को कोडिंग की हेल्प से डेवलप कर सकते हैं। ओके, ऑल द बेस्ट। स्टार्ट। फर्स्टली ओपन एंड एपी है। योर क्लास नेम इज AX17। देन टाइप ओडीबी। देन टाइप नेम। And time period.
year understand 8% time period 9 years 6 7 2 1 0. Thank you. Class 6 should come. आपको कोडिंग कैसी लगती है? कोडिंग करना कैसा लगता है? अच्छा लगता है? अच्छा लगता है। जब आप क्लास के अंदर लैब के अंदर जब आप कोडिंग क्लासेस आपकी चलती हैं, तो जब आपका सिलेबस स्टार्ट हुआ था आपके माइंड में क्या चल रहा था कि व्हाट इज कोडिंग, कितनी टफ होती है, ठीक है, या पता नहीं कैसे करेंगे? पर आपके टीचर्स ने, सभी तीनों टीचर्स ने बहुत हार्डवर्क किया, बहुत अच्छे से करवाए। स्कूल के अंदर 20 के बजाय 40 कंप्यूटर्स हैं जिसके ऊपर आप ये कोडिंग कर रहे हैं दोनों लैब्स के अंदर। ओके, अब हमने जितने भी मेरी ट्राई की जो पिछला फंक्शन हुआ उसमें एक इफेक्टिव पैनल था, इस फंक्शन में दो इफेक्टिव पैनल हो गए। और मैं चाह रहा हूँ आप इस फील्ड में डेडिकेशन से काम करें। ओके, और इसको सीरियसली लेना। घर में जब आप घर जाते हो तो क्या करते हो? सबसे पहले तो मम्मा का मोबाइल लेते हैं ना? यस नो? यही होता। अच्छा, सभी भी लेते हैं, कुछ बच्चे भी लेते हैं मोबाइल पे। आप क्या करते हो? गेम्स खेलते हो। गेम्स करते हो, ठीक है, व्हाट्सएप करते हो, फेसबुक देखते हो, ये करते हो। अगर आपके पास मोबाइल है अपने मोबाइल से भी आप इस ऐप को डाउनलोड करके, इस ऐप को ब्राउज करके कोडिंग करके, जिनके पास लैपटॉप नहीं है, कंप्यूटर नहीं है घर में, वो कोडिंग अपने मोबाइल पे भी कर सकते हैं। तो अपना टाइम गेम्स के ऊपर, मूवीज के ऊपर वेस्ट करने के बजाय अगर अपना टाइम आप इन चीज़ों के लिए यूटिलाइज करो तो ये चीज़ें आपके कैरियर में, फ्यूचर में बहुत हेल्प करेंगी। यू डिड बेटर जॉब, ऑल द बेस्ट। HTML, which contains HTML documents.
we will add the background color width and menu board. Thank you.
Today we have written open angle bracket, heading tag to close angle bracket, fresh water freshness, open angle bracket, slash, heading tag to close angle bracket, open angle bracket, paragraph tag, close angle bracket. Fresh water fishes are the fishes that are present in non-saline water. Some examples include open angle bracket, slash, paragraph tag, close angle bracket. Open angle bracket, paragraph tag, close angle bracket. So there are two types of fishes you expressed here. One is salt water fishes and another is water dwelling fishes. So how coding help you distinguish between these two kind of fishes? So the coding help us from coding we can write them different styles and we can express our thoughts by coding very beautifully. Can we prepare another program which can, with the help of which we can distinguish between the colors of the fishes? Yes, can we do this? Yes, we can change the colors also. You can change the colors. Colors also. Well done, students. Well done. Thanks. How coding is helping you this? In your studies? So it can help us in our future also. In future also? Yes. Good. Then we need apps to study more. Okay, great. Thanks. Thank you. Director sir, to say a few words about this event. Give a big round of applause.
मैथ्स साइंस सोशल स्टडी और एक सब्जेक्ट हम बीच करके ड्राइंग है साथ में कंप्यूटर है। आज तक या पिछले साल तक हमारे स्कूल में भी सिर्फ कंप्यूटर्स ही पढ़ाया जाता था। अब कंप्यूटर्स में यह है कि इतनी पिछले 4-5 साल में इतनी एडवांसमेंट आ गई है, इतने चीज़ें बदल गई हैं लॉकडाउन के बाद, तो लॉकडाउन के दौरान लॉकडाउन के बाद बहुत कुछ बदला है। हमारे जीने का तरीका, हमारे सोचने का तरीका, हमारे बोलने का तरीका, हर चीज़ हमारी इसमें चेंज हो चुकी है। सो ये जो हमने इस साल कोडिंग क्लासेस स्टार्ट की थी, हम चाह रहे हैं कि जो आने वाली टेक्नोलॉजी, जो आपके बच्चे आने वाली स्टडीज जो आपके बच्चे करेंगे, जब स्टूडेंट्स भी सुन रहे हैं तो वो भी ध्यान से इस चीज़ को सुने कि व्हाट यू आर लर्निंग एट दिस मोमेंट या एट प्रेजेंट इन दिस ईयर, ये आपको किसी के ऊपर डिपेंडेंट नहीं रहने देगा। आने वाला टाइम जो हम काम हाथ से करते थे, अब वो सारे के सारे काम जो होंगे हमारे हाथ हिलाने से होंगे। हम हाथ हिलाएंगे तो कंप्यूटर सामने समझ रहे हैं कि मैं नमस्ते बोल रहा हूँ, हम हाथ हिलाएंगे तो कंप्यूटर समझ रहा है मैं गाली दे रहा हूँ, या हम हाथ हिलाएंगे तो कंप्यूटर समझ रहा है खाना बनाना है खाना खाना है। तो ये सारी की सारी चीज़ें जो हैं ये बच्चे, और जो आप सभी मोबाइल यूज कर रहे हैं, मैंने पहले भी बताया कि मोबाइल के अंदर आप जितनी एप्लीकेशन देख रहे हैं वो सारी की सारी उस सभी का बेस ये कोडिंग है। और जब हमारे पीछे लॉकडाउन हुआ, बहुत सारी दुनिया रुक गई थी, तो कुछ ऐसे लोग भी थे दुनिया में जिन्होंने अरबों करोड़ों अरबों रुपया कमाया सिर्फ क्या एक कंप्यूटर इंटरनेट की हेल्प से। तो ये बच्चे भी अगर अपने आप को इसमें डेडिकेट करें, घर में डेली 1 घंटा प्रोग्रामिंग के लिए दें, सोचें मैंने ये चीज़ बनानी है और कंप्यूटर की हेल्प से, कोडिंग की हेल्प से, प्रोग्रामिंग की हेल्प से वो उस चीज़ को बना सकते हैं। आप देखोगे बहुत सारी ऐप्स आपके मोबाइल में उसके ऊपर लिखा होता है फ्री, जितनी ऐप्स आप डाउनलोड करोगे उसमें लिखा होता है फ्री ऐप, तो कोई आपको कोई चीज़ फ्री में क्यों देगा। जैसे मान लो यूट्यूब है, फेसबुक है, वो आपको फ्री है, आप उसको जितना मर्जी यूज करो, जितनी मर्जी फोटो डालो, यूट्यूब में जितने मर्जी गाने सुनो, वो फ्री है। वो फ्री क्यों है? यूट्यूब है, गूगल है, फेसबुक है, ये सारे के सारे इनको एडवर्टाइजमेंट मिलती है, ठीक है, शुरू में इनको फ्री। जैसे हमने बहुत पहले डिश लगाई थी अपने घर में तो चैनल सारे क्या होते थे, फ्री होते थे, फिर उसकी आपको उन्होंने आदत डाल दी। जब आपको आदत डल गई तो उन्होंने पैसे लेने स्टार्ट कर दिए। जैसे जियो का इंटरनेट आया था, शुरू में उन्होंने आपको बिल्कुल फ्री दिया, फिर थोड़े से चार्जेस किए, और आज सबसे महंगा जो है जियो का इंटरनेट है या जियो का मोबाइल है। तो वही चीज़ है कि उन्होंने पहले एक ऐप डेवलप की, उसको आपको फ्री में दिया, जिससे आपको उसकी हैबिट हो जाए, और जब उसको आपको उसकी हैबिट हो गई तो वो उन्होंने फिर उससे पैसे चार्ज करना स्टार्ट कर दिया। यूट्यूब फेसबुक आपको फ्री दे, फ्री नहीं दे रहा वो, आपको तो फ्री दे रहा है पर उसमें एडवर्टाइजमेंट आ रही है, वो पैसा कहाँ से कमा रहा है? वो पैसा इंटरनेट जितनी देर आप फेसबुक यूज करोगे आप इंटरनेट यूज कर रहे हो, वो पैसा कहाँ से ले रहे हैं? इंटरनेट कंपनी से ले रहे हैं, ठीक है। उन्होंने हमें एडिक्ट बना लिया फेसबुक का, ठीक है। हमारी एडिक्शन से क्या हो रहा है, कोई ना कोई आपको फेसबुक की एड के अंदर कोई सूट पसंद आ गया, आप उसको परचेज करने के, हाँ जी परचेज ना हो, ठीक है। तो क्या है, वहां से भी वो पैसा कमा रहे हैं। तो सारी की सारी छोटी छोटी चीजें किसी टाइम पे इन छोटे छोटे बच्चों ने, इनसे थोड़े से बड़े बच्चों ने ही डेवलप की, और आज वो बच्चे अरबपति पता नहीं कितने करोड़ों अरबों रुपए कमा रहे हैं। और सिंगल एक एक दिमाग भी, मेरा एक फ्रेंड है मुमायदा गुड़गांव में था, उसके पास एक छोटी सी उसकी कंपनी थी, सॉफ्टवेयर बेचता था, उसने एक अपना सॉफ्टवेयर डेवलप किया, उसने अपनी वेबसाइट का नाम रखा foodsauda.com। आज वो पूरे गुड़गांव में दिल्ली NCR में उसके अपने आउटलेट हैं, और उसकी एज हार्डली कोई 30-35 के करीब है, तब 30 या 35 होगा। खुद कनाडा में रहता है, बिजनेस उसका इंडिया में है, और वो काम कर रहा है और पैसे कमा रहा है सिर्फ एक लैपटॉप की हेल्प से। तो मैं ये बोलता हूँ कि अगर आपके बच्चे घर में जाते हैं, वीडियो गेम्स खेल रहे हैं, तो उन बच्चों का दिमाग को आप डाइवर्ट करिए,
बच्चों को बोलिए इससे बेटर है कि आप इसको यूज करो। आपके पास ये सेम चीज जो हम यहाँ पे आपको स्क्रीन पे दिखा रहे हैं, आपका बच्चा आपके घर में कंप्यूटर या मोबाइल पे नहीं कर सकता है, बस उस बच्चे को गाइड करने की जरूरत है। मैं नहीं मानता कोई स्कूल, कोई भी स्कूल है, किसी बच्चे को डॉक्टर बना सकता है, इंजीनियर बना सकता है, कोई स्कूल नहीं कर सकता। सभी मेरी क्लास के अंदर मान लो एट क्लास है, मेरी एट क्लास के अंदर अगर 80-40 स्टूडेंट्स हैं तो वो टीचर जो टीच कर रहा है वो सभी को इक्वल टीच कर रहा है। फिर क्या ऐसा होता है कि उन 40 में से 10 स्टूडेंट ऐसे होते हैं जो अबव 90 लेते हैं, 10 स्टूडेंट ऐसे होते हैं जो अबव 80 होते हैं, कुछ स्टूडेंट ऐसे भी होंगे जो कुछ नहीं करते। टीचर ने सभी को इक्वल टीच किया, ठीक है। क्लासरूम भी वैसा ही है, बोर्ड भी वैसा ही है, चौक भी वही है, डस्टर भी वही है, टीचर भी वही है, नोटबुक भी वही है, बुक भी वही है। तो फर्क कहाँ पे आप कहोगे बच्चे में? मैं ये नहीं मानता कि बच्चे में डिफरेंस होता है। बच्चे सारे जब बाई बर्थ, जब बच्चे का बर्थ होता है सभी बच्चे एक जैसे होते हैं, कोई डिफरेंस नहीं होता। जब बच्चा जैसे ही ग्रो अप होता है, किस एटमोसफेयर में ग्रो हो रहा है, पेरेंट्स उसको कैसी गाइडेंस दे रहे हैं, सारा कुछ डिपेंड करता है माँ बाप के ऊपर। सोसाइटी के अंदर एक बच्चा है जिसकी सोसाइटी अच्छी नहीं है, एक बच्चा जिसकी सोसाइटी अच्छी है। जो अच्छी सोसाइटी वाला है वो राइज कर रहा है, जो बुरी सोसाइटी वाला है वो घूम फिर रहा है, और एट लास्ट आज के 10 साल के बाद 12 साल के बाद वो सड़क में ऐसे घूम रहा होता है और बाद में कहते हैं हमें जॉब नहीं मिल रही। तो मेरी आपके आपसे एडवाइस है कि अपने बच्चों की काउंसलिंग करिए, इनके साथ बैठिए, इनको गाइड करिए कि आपके लिए अच्छा क्या है। गेम खेलना अच्छा है, गेम खेल लिए ग्राउंड में, खेल मोबाइल पे क्या गेम खेलेंगे? ग्राउंड में गेम खेलते हैं तो आपकी हेल्थ भी डिवेल्प होती है, ठीक है। मोबाइल पे गेम खेलेंगे तो आईज भी वीक होंगी, ब्रेन भी वीक होगा, और एट द एंड बच्चा एडिक्ट हो जाएगा किसी एक बीमारी। तो बच्चों को भी हम ये गाइड करते हैं और आपसे भी एडवाइस है। और मेरे पास कई ऐसे एग्जांपल है, बहुत सारे बच्चे हमसे यहाँ से निकले हैं, वो एग्जांपल ऐसे हैं कि उनके पेरेंट्स की डेडिकेशन से बच्चे जिस भी पोजीशन, कोई तहसीलदार बना है, कोई एसडीएम बना है, कोई बड़ी अच्छी इंजीनियरिंग के जॉब कर रहा है, कोई अब्रॉड में सेटल्ड है, बहुत सारे ऐसे बच्चे बहुत सारे। पर मैंने देखा कि मेरा कंट्रीब्यूशन वहाँ पे 30% था और माँ बाप का कंट्रीब्यूशन 70%, क्योंकि मेजोरिटी टाइम जो है बच्चा किसके साथ रहता है, माँ बाप के साथ रहता है। तो आप लोग भी अपने बच्चों के साथ बैठा करिए, उनको गाइड करिए, बच्चे की हर जिद जरूरी करना पूरी करना जरूरी नहीं है। बच्चे को रोकिए, टोकिए, उनको बोलिए। तो पेरेंट्स कहते हैं कि आजकल एक एक दो दो बच्चे हैं तो क्या बोले इनको, पर आने वाले टाइम में वो एक बच्चा अगर अच्छा निकलता है तो आपको अच्छी लाइफ और आपको आपके लिए भी अच्छा रहेगा, उस बच्चे के लिए भी अच्छा। अगर वो बच्चा बुरा निकल गया, खराब निकल गया, तो पछताता कौन है? माँ बाप ही पछताते। टीचर्स ने स्कूल लेवल की टीचिंग होगी, हमारे पास बच्चे 5-6 साल के लिए आते हैं अभी, ठीक है। कॉलेज वालों के लिए 3 साल के लिए होगा, यूनिवर्सिटी वालों के पास 2 साल के लिए रहेगा बच्चा, किसी को किसी से कोई लेना देना नहीं होगा। आपका बच्चा है वो आपके साथ ही रहेगा। तो आपको चाहिए बहुत इन्वॉल्व रहिए अपने बच्चों के साथ, उनको गाइड करो, मोटिवेट करो। जो बेटे अगर मोबाइल यूज कर रहे हैं, आपके तो कोडिंग क्लासेस चल रही हैं, कोडिंग करिए। और हो सकता है कल को वही बच्चे एक छोटा सा प्रोग्राम बना दे, तो प्रोग्राम जैसे कोई गाना रिलीज होता है, दिन में महीने में 50 गाने रिलीज होते हैं और कोई एक गाना होता है जो हिट हो जाता है, तो वैसे अगर 100 प्रोग्राम बनेंगे तो 100 प्रोग्राम में से हो सकता है कोई 5 प्रोग्राम या 5 ऐप्स जो है वो हिट हो जाएंगी, और शुरू में वो फ्री में देखे, बाद में उससे पैसे आने शुरू हो जाते हैं। YouTube पे वीडियोस देखते हैं लोग, इतने वीडियो अपलोड कर रहे हैं। कोई ऐसे वीडियोस होंगे जो हिट होंगे, जिनको बहुत ज्यादा लोग देखेंगे, YouTube उनको पैसा देना शुरू कर देगा, तो वो भी एक पैसा अर्निंग करने की। क्योंकि आने वाले टाइम में अगर बच्चा जॉब करता है, बच्चा कहीं सेटल होता है, बच्चा कोई बिजनेस करता है, वो क्या कर रहा है? वो पैसा ही कमा रहा है, वो सेवा के लिए कोई बिजनेस कर नहीं रहा है, या सेवा के लिए कोई जॉब नहीं कर रहा, पैसा अर्न करने के लिए, अपनी लाइफ को अच्छा करने के लिए इंसान मेहनत करता है, पैसा कमाता है। तो बच्चे को हमें गाइड करना पड़ेगा कि ये जो टाइम है, अब आने वाला टाइम बदल रहा है, बहुत सारा कंपटीशन है। आप सोचेंगे गवर्नमेंट जॉब मिलेगी, नहीं मिलेगी। अगर कंपनी में जॉब, कंपनी के अंदर भी आपको कभी जॉब मिलेगी अगर आपके पास टैलेंट है। अगर टैलेंट नहीं है तो जितना मर्जी आप कर लीजिए, एफर्ट्स कर लीजिए,
आपके पास टैलेंट नहीं है तो आपको रख तो लेगी कंपनी पर, कुछ दिनों के बाद निकाल भी देगी। तो बच्चों के अंदर इसी स्किल से डेवलप करिए। मेरे बहुत सारे पेरेंट्स की डेडिकेशन सबसे ज्यादा जरूरी है। टीचर्स को स्कूल के अंदर क्लास भी बदलती है, टीचर भी बदलते हैं, ठीक है, रूम भी बदलते हैं, सारी चीजें बदलती रहती हैं हर साल साल साल, पर पेरेंट्स कभी नहीं बदलते। तो पेरेंट्स को चाहिए अपने बच्चों की केयर करें, क्योंकि आप अपनी हार्डेस्ट अर्न मनी, मेहनत से कमाया हुआ पैसा इन बच्चों के ऊपर लगाते हैं, आप अपने बच्चों को अच्छे अच्छे स्कूल्स में भेजते हैं, तो आपके ये सपना होता है कि कल को मेरा बेटा या मेरी बेटी आगे जाके ये बने, ठीक है। पर सपने देखने से कुछ नहीं होगा, मेहनत आपको भी करनी पड़ेगी, मेहनत बच्चों को भी करनी पड़ेगी, मेहनत स्कूल को भी करनी पड़ेगी। तो स्कूल मेहनत कर रहा है, मैं चाहूंगा आप भी मेहनत करो, क्योंकि ये सारा कुछ इवेंट करने का मेरा पर्पस यही था कि आपको भी पता चले कि जो मोबाइल फोन में आप एप्लीकेशन यूज करते हैं वो एप्लीकेशन बनी कैसे है, और उसके पीछे कैसे क्या चीज काम करते हैं, आपके बच्चे उसमें क्या क्या सीख रहे हैं, और आने वाले अभी एट्थ में, नेक्स्ट ईयर नाइन्थ में भी इनको रहेगा, जो एट्थ वाले बच्चे हैं, जो फर्स्ट सेकेंड के बच्चे, और मैंने सबसे ज्यादा जो वो देखा फर्स्ट सेकेंड से लेके फर्स्ट से फिफ्थ में हॉल पूरा भरा हुआ, या तो आपके बच्चों ने आपको मना किया मम्मा बताना स्कूल, कई बच्चों ने, कई पेरेंट्स कह रहे थे कि भाई बच्चे मना कर रहे थे कि आप मत आना स्कूल में, कहीं टीचर आपको मिल ना जाए। तो मैं ज्यादा नहीं बोलता हुआ मैं चाहूंगा कि आप भी बच्चों के साथ इन्वॉल्व रहो, बच्चे आपके हैं, सारी लाइफ आपको वो दुख और खुशी दे सकती है। दुख तब होगा जब कुछ नहीं करेंगे, खुशी तब होगी जब बहुत कुछ कर जाएंगे, कुछ बच जाएंगे। तो थैंक यू आप आए, और मैं अपने स्टाफ का, टीचर्स मुनीश सर हैं, नमिता मैम, और हमारे टीचर्स हैं कंप्यूटर्स के लिए बहुत मेहनत, लैब के अंदर बहुत मेहनत कर रहे हैं, वो सिंपल कंप्यूटर्स भी पढ़ा रहे हैं साथ में कोडिंग के अंदर। और मैं आपको बात बताऊँ, यही कोडिंग प्रोग्रामिंग हम करते थे, मैंने 2000 में करी हुई है, तो मुझे पता है कि ये प्रोग्राम याद करना आसान नहीं होता। आपके बच्चे बिल्कुल याद था, एक स्टेप के बाद अगला स्टेप बता रहे थे, ये याद करना आसान नहीं होता। 20 साल पहले की बात कर रहा हूँ, जब मैं एमएससी में था तो हमें प्रोग्रामिंग करती थी, नहीं याद होता ये प्रोग्राम, पर आपके बच्चे इनको कर रहे थे, वहाँ पे जो बच्चे बैठे हुए थे उनको भी हमने सेम जो यहाँ पे चल रहा था वही वहाँ पे बच्चे दोनों कंप्यूटर्स में वो ही परफॉर्म कर रहे थे। मैं चाहता था कि सारी की सारी क्लास इन्वॉल्व हो, पर सारी की सारी क्लास स्क्रीन के ऊपर नहीं आ सकती थी एट द सेम टाइम, इसलिए हमने एक बड़ी स्क्रीन रख दी और बाकी बच्चों के लिए अलग से हमने कंप्यूटर लगा दिए। और आई अश्योर यू कि ये बच्चों को हम नेक्स्ट ईयर और भी अच्छा बनाएंगे, और होप रखूंगा कि नेक्स्ट टाइम जब आप आओ तो ये हॉल जो पूरी पूरी तरह भरा हो। अगले साल हम रोबोटिक्स की लैब भी यूज कर, नमी तक बताएं रोबोटिक्स के बारे में, नई लैब शुरू कर रहे हैं, एक और प्रोग्राम शुरू कर रहे हैं स्पीक इंग्लिश बोलने में प्रैक्टिस, उसकी भी हम लैब स्टार्ट कर रहे हैं विदाउट एनी एक्स्ट्रा कॉस्ट, पर उसमें ऐसा नहीं है कि हम आपसे एडिशनल कुछ लेंगे, ठीक है, पर वो हम सारा का सारा हम सेट कर रहे हैं ताकि आपके बच्चे जो हेजिटेशन हो गया, मुझे भी कई बार ऐसा था कि मुझे हर चीज को हिंदी में समझाना पड़ता था, हमारे बच्चों ने सारा प्रिपेयर किया इंग्लिश में, पर मैं ये देख रहा था कि पेरेंट्स बोर हो रहे क्योंकि क्लैपिंग की आवाज ही नहीं आ रही थी, तो मुझे लगा ऐसा ना हो कि पेरेंट्स सोच रहे स्क्रीन पे हमें क्या दिखा रहे, इससे बढ़िया कोई सीरियल लगा देते, ठीक है, तो सीरियल तो चल नहीं सकता था, बस ये था कि आपके बच्चे कंप्यूटर में कितने मास्टर हैं, कैसे क्या वो सीख रहे हैं, और आने वाले टाइम में ये जो सीख रहे हैं इनकी कैरियर के अंदर हेल्प कैसे करेगा वो हमें आपको दिखाना था। तो होप नेक्स्ट टाइम आप जब भी आओगे तो हम इससे बेटर आपको देंगे, आपके बच्चे और ज़्यादा अच्छा परफॉर्म करेंगे, और अप टू 12th तक हम इनको कोडिंग के अंदर मास्टर बना देंगे। और हम चाहेंगे हम एक ऐसा भी प्रोग्राम रखेंगे जिसमें बच्चे अपने अपने प्रोजेक्ट खुद बनाएंगे और हम उनको हेल्प करेंगे आपके प्ले स्टोर के अंदर अपलोड करवाने, कि प्ले स्टोर के अंदर उस ऐप को कोई डाउनलोड करे, कोई उसको यूज़ करे, इसके लिए भी हम काम करेंगे। एक डिजाइनिंग सॉफ्टवेयर है आप यूज करते होंगे बहुत सारे, जैसे ये डिजाइन बनाया है, फोटो लगाई है, ये सारा है कैनवा एक ऐप है आपके मोबाइल के अंदर, आप डाउनलोड कर सकते हैं कैनवा। आज ये डिजाइनर्स जो हैं, आप जितने यूट्यूब पे, फेसबुक पे जितने डिजाइन आप देखते हो सारे के सारे एक डिजाइनिंग सॉफ्टवेयर, बहुत सारे हैं वैसे तो, एक डिजाइनिंग सॉफ्टवेयर जिससे वो सारी चीजें डिजाइन होती है, चाहे हिमालय का या लोगो लगा है,
ये डिज़ाइन है, ये सारा पीछे जो बैनर डिज़ाइन किया हुआ है, वो डिज़ाइनिंग सॉफ्टवेयर भी बच्चों को हम इसी साल से सिखाने जा रहे हैं। ठीक है, कुछ दिनों के अंदर टीचर्स वो भी सिखाना था कि बच्चे डिजाइनिंग, बच्चा कुछ सीखे और कुछ सीख के अपनी पढ़ाई के साथ साथ कुछ कमाना भी शुरू करते हैं। अब मेरे जितने स्कूल के वीडियोस होते हैं, इंजीनियरिंग कॉलेज का स्टूडेंट है पालमपुर से, वो मेरे वीडियोस जो है वो सारे एडिट करता है, वो साथ साथ पढ़ भी रहा है। तो एक घंटा स्कूल में आएगा, वहाँ बैठेगा कंप्यूटर पे, एक वीडियो डिजाइन करेगा, एक वीडियो से पर वीडियो मेरे से पैसे लेता है। तो उसने स्टडी के साथ साथ जो अपना पॉकेट मनी है वो भी निकालना अभी से शुरू कर दिया। तो ये डिजाइनिंग सॉफ्टवेयर भी हम बच्चों को सिखाने वाले हैं, इसी साल से हम उसको शुरू कर रहे हैं। हो गए 4 दिन, हो चुका है वो, तो धीरे धीरे हम उसको भी इंट्रोड्यूस करेंगे आपके बच्चों में, ताकि बच्चों के पास एक अलग से टैलेंट भी हो। कहीं को कुकिंग का शौक होता है, ठीक है, वो पढ़ाई में बड़े अच्छे कुकिंग बड़ी अच्छी करते हैं, कि पढ़ाई में बड़े अच्छे गार्डनिंग बड़ी अच्छी करते हैं, कि पढ़ाई में अच्छे ड्राइंग बड़ी अच्छी करते हैं। तो ड्राइंग का हाथों की बनाई हुई ड्राइंग का तो टाइम चला गया, अब ड्राइंग जो भी हो रही है, डिजाइनिंग जो भी हो रही है, वो कहाँ हो रही है, कंप्यूटर्स पे हो रही है। और कंप्यूटर के अलावा अब तो और एडवांसमेंट, पहले हमारे टाइम में कंप्यूटर्स पे होते थे, अब और एडवांस हो गया कि आप अपने मोबाइल पे कर रहे हो, बस में बैठ गए। लैपटॉप यूज करने के लिए तो आपको एक टेबल चाहिए, चेयर चाहिए, मोबाइल यूज करने के, बस में बैठे हो, कार में बैठे हो, जहाँ घूम रहे हो, ग्राउंड में बैठे, जहाँ मर्जी आप उसको मोबाइल को यूज करके आप कुछ भी अपना नया क्रिएट कर सकते हो। तो बच्चों के अंदर एडिशनल चीजें आपको भी गाइड करना पड़े। मैं बोलता हूँ मदर फादर का सबसे ज्यादा रोल है बच्चों की डेवलपमेंट के लिए। मैं अभी विशाला जी से भी यही बात कर रहा था, मैं पेरेंट्स का इंटरेस्ट ही नहीं था कि ये जो चीज हो रही है हमारा बच्चा क्या कर रहा है। हम सुबह तैयार करके स्कूल भेज देते, 90% आ गया, खुश हो गया, हमारा बच्चा इंटेलिजेंट है, मैं नहीं मानता। 70% वाले भी डॉक्टर बने हैं और 90 वाला कुछ भी नहीं कर रहा है, 97 वाला भी कुछ नहीं कर रहा है, एनडीए के 3-4 उस पार उस बच्चे ने एग्जाम दिए, कहीं सिलेक्ट नहीं हुआ, बीएससी कर रहा है। तो डजंट मैटर मार्क्स कितने आते हैं, क्या है आपके बच्चे को नॉलेज कितना है, वो इंपॉर्टेंट है आज की डेट में। और आप ये मत सोचिए स्कूल भेज दिया, स्कूल की रिस्पॉन्सिबिलिटी है, स्कूल सिर्फ पढ़ा सकता है, ठीक है। आप मेहनत नहीं करोगे, बच्चा मेहनत नहीं करेगा, स्कूल कुछ नहीं कर सकता, चाहे रेनबो में डाल दो, चाहे ग्रीन फील्ड में डाल दो, चाहे हिमालयन में डाल दो, चाहे सेकंड हार्ट में डाल दो। जिनके माँ बाप इंटरेस्ट लेंगे, जो बच्चे खुद इंटरेस्ट लेंगे, पेरेंट्स इंटरेस्ट लेंगे, वही बच्चा आगे जाकर लाइफ में सक्सेसफुल होगा, अदरवाइज आने वाला टाइम आप देखते हो कितना टफ। तो थैंक यू आपके आने के लिए, और सारे मेरी टीम स्टाफ और विशाल जी जो स्पेशली यूरो कंपनी से आए हुए हैं, इनका भी थैंक्स। ये भी सुबह 6 बजे के चले हुए थे, 8:30 बजे यहाँ पे पहुंचे हैं देखने के लिए कि इनकी कंपनी जो है हिमालयन पब्लिक स्कूल के अंदर किस ढंग से परफॉर्म कर रही है। तो मैं विशाल जी का भी थैंक यू बोलूँगा, अनुराधा, संजय, अनु मैम, नमिता, सुनीश जी, क्योंकि इन सभी के कलेक्टिव एफर्ट्स के कारण हम इस इवेंट को ऑर्गेनाइज कर सके। थैंक यू वेरी मच, थैंक यू।